कब्ज़ के लिए तो देखिए अच्छा नुस्खा जो मैं बताता हूँ वो वही है। 100 ग्राम मेथी, 200 ग्राम धनिया पाउडर बना लें और इसमें 1-2 चुटकी 1 चम्मच में मिलाकर नमक ज़ैतून और दिन में 2 बार पानी से खाने से पहले आधा घंटा पहले लें तो बहुत अच्छा है। दिन में 1 बार या 2 बार। एक तो ये, और खांसी जो नहीं रुकती है, अगर टेस्ट नहीं कराया हो तो टीबी का टेस्ट ज़रूर कराना चाहिए। जब आदमी को 15-20 दिन से ज़्यादा खांसी आए तो कराना बेहतर है। और वैसे आप समझदार हैं, आपने कराया ज़रूर होगा, फिर भी मैं एहतियातन कह रहा हूँ क्योंकि और भी बहुत से लोग सुन रहे हैं तो उन तक भी ये बात पहुँच रही है। अच्छा, खांसी के लिए आप पीपलें आती हैं ना, पीपलें, वो आधी पीपल ऐसे तोड़ के मुंह में रखें, चूसते रहें, फिर नरम पड़ जाए चबा के खा लें और गर्म पानी पी लें। ये अमल 2 टाइम करें दिन में, खाने से पहले, खाने के बाद, कभी भी गर्म पानी खूब कसरत से पिलाएं। और फिर आप हमें बाद में शेयर कर सकते हैं कितना फ़ायदा इनको हो गया।